अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे, खैर खैरियत से होंगे, खुशबाश होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह आप सबकी दुआओं से मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। वेलकम बैक टू माय चैनल कीपिंग अप विद समरा। तो वीडियो की स्टार्टिंग में आपने देख लिया होगा कि मैं आज आप लोगों के साथ एक ड्रिंक शेयर करने वाली हूँ। सर्दियाँ आ गई हैं, नज़ला, खांसी, बहुत ज़्यादा सीने का जकड़ जाना, बुखार होना, वायरल इन्फेक्शंस होना, ये जो है एक नॉर्मल सी बात है। तो इन सब चीज़ों से एक ही दिन में जान छुड़ाने के लिए आप लोगों के साथ एक मैं ड्रिंक शेयर करने वाली हूँ। बहुत ही आसान सा ड्रिंक है। चलिए आइए अपनी रेसिपी की तरफ चलते हैं। जो इंग्रेडिएंट्स हमें चाहिए वो तमाम इस प्लेट में मौजूद है। हमें इसके लिए चाहिए 2 से 3 काली मिर्चें, इनको मैंने हल्का सा कूट लिया है, 1 चुटकी अजवाइन, 1 टुकड़ा हमें दालचीनी का चाहिए, 1 पोर के बराबर या तकरीबन ये 1 इंच होगा। इसके अलावा हमें इसके अंदर चाहिए 1 चुटकी चाय की पत्ती, 1 खाने का चम्मच गुड़, 1 लौंग और अदरक मैंने यहाँ पीस के इस्तेमाल किया। मुझे इसका स्ट्रॉन्ग फ्लेवर पसंद है, आपको नहीं पसंद तो आप जस्ट 1 पोर के बराबर अदरक का टुकड़ा इसके अंदर इस्तेमाल कर सकते हैं। ये तमाम इंग्रेडिएंट्स हैं। इसके अलावा हमें इसमें सवा कप पानी चाहिए ताकि वो जो पकेगा उसके बाद दोबारा से वो 1 कप क्वांटिटी पर आ जाए। तो यहाँ पर मैंने सॉस पैन के अंदर पानी ले लिया है। मैं मज़ीद इसके अंदर थोड़ा-सा पानी डालूँगी। अच्छा, ये जो ड्रिंक है ये बिल्कुल जोशानदे की तरह इसका फ्लेवर होता है, बहुत मज़ेदार। ये छोटे-बड़े सब पी सकते हैं और इससे एक ही दफ़ा में आपको फ़ायदा होगा, क्योंकि मैंने जिस-जिसको इसको पिलाया, अपने हस्बैंड को पिलाया, अपने फ्रेंड्स को रिकमेंड किया, उनको इससे फ़ायदा हुआ है। अब मैं इसके अंदर अदरक डाल रही हूँ। अदरक पिसी हुई मैंने इसलिए भी डाली है क्योंकि ये बिल्कुल डिटॉक्स वाटर की तरह भी मेरे लिए काम कर जाता है, क्योंकि मैं नॉर्मली गर्म पानी में अदरक डाल के पीती हूँ। फिर इसके बाद आप ये तमाम ड्राई इंग्रीडिएंट्स इसके अंदर डाल दें और इसके बॉयल होने का इंतज़ार करें। ये ड्रिंक जो है आप जब पिएँगे तो इससे आपको रनी नोज़ हो, आपका फ्लू हो, आपको कफ़ है, आपका सीना भी जकड़ा है, तो आपको ये ज़रूर फ़ायदा करेगा। और जब मैं इसको बॉयल करती हूँ तो इसकी जो स्टीम होती है मैं उसको थोड़ा-सा साँस खींच के लेती हूँ, क्योंकि इसके अंदर जो इंग्रीडिएंट्स हैं वो तमाम हमारी जो नाक बंद होती है ना उसको भी खोल देते हैं। अब ये हल्का सा सिमर करना स्टार्ट कर चुका है। अब जब ये बॉयल होना स्टार्ट हो जाएगा तो मैं इस पे ढक्कन लगाकर इसको 5 मिनट के लिए मज़ीद पकाऊँगी। जब विंटर स्टार्ट होती हैं तो ये सारी चीज़ें होना कि हमें नज़ला हो गया, हमें खांसी हो गई या हमारा सीना एकदम जकड़ गया, नाक बंद होने लगती है, क्योंकि हमारी जो मौसम है इसमें ड्राइनेस इतनी ज़्यादा है और इतनी स्पीड में हम और दोपहर में हमें लगता है जैसे हल्की सी गर्मी है, रात को एकदम से ठंडक हो जाती है। वेदर के चेंजेस की वजह से हमें ये सारे इश्यूज़ होते हैं। अच्छा, ये वाला जो ये काढ़ा है, आप इसको काढ़ा कहें, आप इसको जोशानदा कहें, आप इसको कुछ भी कह सकते हैं। इसको आप बनाएँ, आप सुबह में लें, आप दोपहर में लें, आप रात को सोते वक़्त लें, तो आप जब नेक्स्ट डे आप उठेंगे तो आपको खुद फ़ील होगा कि आपकी जो बॉडी में एक भारीपन था फ्लू की वजह से, आपका सीना आपको लग रहा था जकड़ा हुआ। मेरा आपको अभी भी लग रहा होगा आवाज़ से कि थोड़ा-सा शायद मुझे है। मैंने यही इस्तेमाल किया और मैंने सिर्फ़ 2 बार पिया था और मेरा जो गला था वो भी ठीक हो गया। इससे खाँसी भी ठीक हो जाती है। अच्छा, जो छोटे बच्चे होते हैं उनको आप चम्मच से, जैसे आप जिस वक़्त अपना बनाएँ, 1 से 2 चम्मच आप उनको ऐसे ही अपना जो है कप में से उनको पिला दें, तो ये भी उनको फ़ायदा करेगा। अब ये बॉयल हो गया था, अब मैं इसके ऊपर ढक्कन लगा दूँगी और ढक्कन ढक के मैं इसको तकरीबन 5 मिनट के लिए हल्की आँच पर पकाऊँगी। तो यहाँ पर मेरा ड्रिंक यानी जोशानदा मेरा बिल्कुल रेडी हो गया है। मैंने इसको कप में निकाल लिया है। ये जो ड्रिंक है ये आप सिर्फ़ एक दफ़ा पीकर देखिए। आपको अगर फ्लू है, आपको कफ़ है, आपका सीना जकड़ रहा है, आपको 1 आध घंटे में ये खुद फ़ील होगा कि जैसे थोड़ा-सा हल्कापन। आपको दिन में कम से कम इसको 3 बार पीना है। अगर आपको एसिडिटी का इश्यू है तो आई गेस आपको इस ड्रिंक को अवॉइड करना चाहिए, क्योंकि बहुत ज़्यादा स्पाइसेस जो हैं वो हमें नुकसान करते हैं। लेकिन आप पी के एक दफ़ा देख लीजिएगा, अगर इश्यू ना हो तो यू कैन ट्राई दिस आउट। लेकिन मैंने खुद ये जो है आज़माया हुआ है और जिन लोगों ने पिया है वो आपको कमेंट में ज़रूर बताएँगे। ये ड्रिंक बहुत मैजिक ड्रिंक है। ये आपको पूरी सर्दी जो है, अगर बग़ैर आपको कोई फ्लू वगैरह नहीं भी है ना, आप डेली बस एक बार इसको पिएँ, आपको सर्दी का असर नहीं होगा। आपको पूरी सर्दी जो है नज़ला, खाँसी, ज़ुकाम कुछ नहीं होगा। मैं डेली इसको ऐसे भी बनाकर एक बार पी लेती हूँ जब से सर्दियाँ स्टार्ट हुई हैं। आई होप कि आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। मैं हमेशा अपनी वीडियोज़ में कहती हूँ, बड़ों को इज़्ज़त दीजिए, छोटों को प्यार दीजिए, क्योंकि ये 2 अनमोल ऐसी चीज़ें हैं जो हमें कामयाब बनाती हैं। ये ड्रिंक ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। मुझे अपनी ढेर सारी दुआओं में हमेशा याद रखिएगा। फिर मिलेंगे दोबारा एक नई वीडियो के साथ, किसी नई रेमेडी या रेसिपी के साथ। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो डू सब्सक्राइब माई चैनल और बेल आइकन को दबाना नहीं भूलिएगा, ताकि मेरी नई आने वाली वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलता रहे। अल्लाह हाफ़िज़।